दोस्तों इस गेम में जो भी हॉकी से बॉल को मारकर इस लाल खाने में पहुंचा देगा उसको इनाम में न्यू एसी और फ्रिज दिया जाएगा। एसी का नाम सुनकर गांव के सभी लोग यहाँ इकट्ठा हो जाते हैं और एक एक करके गेम को जीतने का ट्राई करते हैं, लेकिन कोई भी बॉल को लाल खाने तक पहुंचा नहीं पा रहा था। तभी लास्ट में गांव का सबसे गरीब लड़का आता है और अपने मन में सोचता है अगर मैं इस गेम को जीत गया तो मेरे मम्मी पापा न्यू एसी देखकर बहुत खुश हो जाएंगे, इसीलिए मैं गेम जीत कर ही रहूंगा। क्या लड़का सच में गेम को जीत पाएगा या नहीं, उसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में अपना प्यारा सा नाम लिख देना। उसके बाद लड़के ने सच में बॉल को जाली में पहुंचा दिया, मतलब गजब।